गाइस, क्या आपने कभी सोचा है कि हम स्नोर यानी खर्राटे क्यों लेते हैं? वेलकम टू द न्यू वीडियो ऑफ 1 मिनट साइंस। गाइस, बेसिकली इसके बहुत सारे रीजन है। नंबर 1, गाइस होता यह है कि जब हम सोते हैं तो हमारे थ्रोट और विंड पाइप के बीच में गैप बहुत कम हो जाता है और ये इसलिए होता है क्योंकि थ्रोट ज्यादा रिलैक्स कर जाता है। नंबर 2, हैवी वेट। जब आपका बॉडी वेट बहुत ज्यादा होगा तो आपके नेक में भी फैट आएगा जिससे ज्यादा खर्राटे आएंगे। नंबर 3, अल्कोहल एंड पुअर लाइफस्टाइल। गाइस, खर्राटे तभी आते हैं जब हमारी थ्रोट मसल वीक हो जाती है। सो अल्कोहल थ्रोट मसल को रिलैक्स कर देता है जिसकी वजह से एयर कोलैप्स हो जाता है। सो गाइस, हेल्दी लाइफस्टाइल फॉलो करो, खर्राटे जैसी चीज आपको हाथ भी नहीं लगा सकती। गाइस वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड कमेंट करके जरूर बताना। ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।